11:52 हो रहे हैं। उनकी आत्मा यहाँ पर रात को आती है और जो 20% काम बचा हुआ है वो कंप्लीट करती है, अपना छैनी हथौड़ा लेके जो भी है वो काम अपना कंप्लीट होता है। कुत्तों की तो आ रही है और भूत को देखते ही भौंकते भौंकते उधर ऊपर ना अंदर की तरफ कमरे वाले में से आवाज आ रही थी उसकी। तो बहुत दूर ट्रैवल करने के बाद अब फाइनली रात में भी उसी लोकेशन पे आ गए हैं जहाँ पिछली वीडियो आपने देखी होगी, यहाँ की डे की। और सबसे पहले तो भाई गूगल टाइम ही दिखा देते हैं आपको भाई, इधर सर्च करते हुए दिखाइए पूरा प्रॉपर। ये मैं लिख रहा हूँ इंडिया टाइम नाउ, ठीक है। ये मारा मैंने सर्च, 11:52 हो रहे हैं। ऊपर मेरा टाइम देख लो, मेरा भी यही था 11:52। अब 53 हो गए हैं। रिफ्रेश कर देता हूँ इसको, यहाँ भी 53 हो गए हैं, ठीक है। तो 11:53 हो गए, जस्ट अभी पहुँचे हैं यहाँ पे। लगभग 12 बज गए हैं भाई। मेन जो भी भूत बात मिलते हैं वो इसी टाइम पे मिलते हैं। अब इसके बाद ही आगे का टाइम स्पेंड करना मैं। और चलो पहले अंदर चल लेते हैं, इसके फिर बताता हूँ स्टोरी। ठंड इतनी हो रही है यार, आवाज सी नहीं निकल रही मुंह से। और दिन में यहाँ पे गर्मी थी भयंकर। तो सबसे पहले तो भाई देख लो ऊपर की तरफ। किसी ने दिन की वीडियो ना देखी हो तो उसको एक बार पता चल जाएगा। और अब मैं बता देता हूँ एक बार क्या सिस्टम है। यहाँ पे ना 4-5 बिल्डिंग्स हैं, ठीक है। अच्छा। तो ये सारी बिल्डिंग ना बंद पड़ी हुई है। असल में ये अंडर कंस्ट्रक्शन वाली बिल्डिंग है, मतलब जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट ही नहीं हुई कभी। यहाँ पे मतलब काफ़ी टाइम पहले की बात है, जो लोग बाग बताते हैं वो ये है कि एक ना मुंबई से संतोष शर्मा नाम का वो था, क्या बोलते हैं उसको, बिल्डर। तो वो एक बार इस एरिया में आता है, देखता है कि भाई यहाँ पे जो लोग बाग रहते हैं ना वो मतलब कच्चे कच्चे मकानों में रहते थे पहले, और प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं थी। और ऐसा था कि भाई अगर भयंकर वाली बारिश बुरिश आ जाए ना तो उनकी हालत ख़राब हो जाती। तो वो बंदा थोड़ा सा ना सोशल वर्क में एक्टिव था, तो उसने सोचा कि यार यहाँ पे मैं अपार्टमेंट वगैरह बनवा देता हूँ और थोड़े से रीजनेबल रेट रखूँगा, उसके कम रेट रखूँगा ताकि बंदा अफोर्ड कर सके, चाहे उसको रेंट पे लेना हो चाहे उसको भाई खरीदना हो फ्लैट। तो उसने इसी मोटिव के साथ यहाँ पे स्टार्ट करवाया काम, पूरा प्रॉपर प्रोजेक्ट बनवा के। और जब उसका मतलब मुहूर्त था स्टार्ट करने का, तो उसको यहाँ के एक पंडित ने बोला था कि भाई ये जो आपने ज़मीन डिसाइड करी है ना, ये शास्त्रों के अनुसार सही नहीं है, ठीक है। उस पंडित ने उसको बोला। तो फिर बिल्डर थोड़ा सा ना मॉडर्न सोच का था हमारी तरह, उसने कहा ना ना ये सब नहीं होता, बकवास चीज़ें हैं। और रियलिटी में बकवास चीज़ें, ये सब नहीं होता भाई, वो तो मर्जी है, जिसको मानना हो मान लो। तो काम स्टार्ट हुआ प्रॉपरली, गांव के लेबर लगे सारे, सब खरीद लिए उसने भाई। अब ये आप देखोगे ना तो 70 to 80% कंप्लीट हो गया, ठीक है। और इतना काम बिल्कुल मज़े से हो गया, कोई दिक्कत नहीं हुई, कोई परेशानी नहीं हुई। लेकिन फिर क्या हुआ कि भाई एक बार बंदा गिर जाता है यहाँ से, मतलब पता नहीं वो गिर के मरता है कैसे मरता है, वो बंदा मर जाता है। और ठीक इसी तरीके से पहले बंदों को ना थोड़ा सा लगा कि यार वो पंडित ने सही तो नहीं कहा था शस्त्रों वाली बात, तो फिर बंदे इग्नोर मार देते हैं, काम फिर स्टार्ट हो जाता है। इसी तरीके से ना एक एक करके 6-7 बंदे मर जाते हैं यहाँ पे। अब भाई उसके बाद में क्योंकि वैसे ही गाँव का एरिया है तो सबके अंदर भाई डर बैठ गया कि यार पंडित जी ने कहा था शास्त्रों के अनुसार सही नहीं है। अब भाई उनकी हालत ख़राब। इतना तो भाई उन्होंने सोचा नहीं कि यार इतने बड़े प्रोजेक्ट के लिए हो जाती है कभी कभी एक्सीडेंटली डेथ, कई जगह हुई है, सिर्फ इस जगह नहीं। उन्होंने ऐसी अफवाह उड़ा दी कि भाई साहब यहाँ तो शास्त्रों के अनुसार ये सही नहीं है। और अब जो बंदे मरे हैं इसमें उनकी आत्मा यहाँ पर रात को आती है और जो 20% काम बचा हुआ है
वो कंप्लीट करती है अपना छैनी हथौड़ा लेके, जो भी है वो काम अपना कंप्लीट होता है यहाँ पे। तो ये स्टोरी थी आज। 11:57 हो गए। अब देखते हैं भाई कौन कौन से भूत आते हैं यहाँ पे काम खत्म करने, और अगर उनको काम करते हुए किसी ने देख लिया तो फिर वो बंदा गया वही काम से। मैं घर लेके जाऊंगा, अपने घर का काम करवा लेगा भाई थोड़ा, क्या फिर मतलब जल्दी भाई इतना डेडिकेट लेबर मिले कहीं, मरने के बाद भी काम नहीं छोड़ रहा, ऐसा लोग कहते हैं। और रात भर काम करेगा भाई, जल्दी फिनिश हो गया। तो सबसे पहले तो मतलब यहाँ से एक बार इधर आ जा, बीच में आ जा, चारों तरफ एक बार घुमा दे कैमरा, पता चल जाएगा। यहाँ से देखो एक फ्लैट ही है, एक ही है, दो इधर और दो इधर, ठीक है। हर फ्लोर का यही सिस्टम है। टोटल 8 फ्लैट्स बनाए हुए हैं, जिनमें 2 कमरे, एक किचन, वॉशरूम, बाथरूम और एक स्टोर रूम। सब पे हाँ, सब में ऊपर 4 मंजिल तक यही है। ऊपर की 4 मंजिल में भी किसी का भी एक दिखा देते हैं, इधर आ जाए, किसी का भी एक दिखा देते हैं। सारी बिल्डिंग्स का एक जैसे है। ये घुसते ही एक रूम है, राइट में किचन है, ये बेच ही देना। ये स्टोर रूम है। अरे हमें इसके बारे में प्रॉपर नॉलेज नहीं है, नहीं तो मैं अभी बोली लगवा दूं इसकी। दूसरा रूम वो है, और भाई इधर बाथरूम और वॉशरूम है, ठीक है। देख लो भाई, कहीं भूत भात रात को यूज तो करते होंगे। साफ सुथरा है भाई ये तो। भूत बनने के बाद करते नहीं है क्या लोग? ये तो सोचने की बात है। ये कमेंट करके बताओ भाई, भूत बनने के बाद 1 नंबर 2 नंबर आता है कि नहीं आता? और करते हो तो कहाँ करते होंगे? धोने की जरूरत पड़ती है। स्ट्रक्चर पता चल गया है। बाकी अगर बिल्कुल ही क्लैरिटी के साथ देखना हो तो डे की वीडियो देख लो, बहुत ही प्यारी वीडियो है, बिल्कुल क्लैरिटी के साथ। अब अपने को करना ही है कि भाई सबसे पहले तो ना चारों तरफ चल लेते हैं एक बार, और उसके बाद में जो मैंने डे में बताया था ना कि हाँ भाई कुछ इंटरेस्टिंग चीज करेंगे, वो यही है कि भाई हम तीनों अलग अलग फ्लोर पे चले जाएंगे और उसके बाद में अलग अलग घूम घूम के टाइम स्पेंड करेंगे, ताकि अगर एक साथ हमें ना कुछ हो रहा हो फील, क्या पता अकेले अकेले हो जाए। ये मोटिव था अपना। बाकी देखते ऊपर चल के। दोनों तरफ से सीढ़ियां हैं। दोनों तरफ से कहा? एक इधर से भी, उस साइड भी सेम है। उधर भी है? हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। दिन हाँ, उधर तो से उधर वाले फ्लैट वालों को वो पास पड़ेगा ना। यहाँ से देख लो, ये दूसरी वाली बिल्डिंग्स है, ठीक है। और हमने यही वाली बिल्डिंग इसलिए चूज करी है क्योंकि इसमें हमारा गेट है बहुत प्यारा, वो नीचे वाला भी और ऊपर छत वाला भी। और चक्कर पता है क्या, मतलब इनके अंदर भी जा सकते हैं, लेकिन इनमें ना इतना खुला स्पेस नहीं है एंटर करने का, तो इसलिए वहां पे जा नहीं सकते हम। लेकिन भाई वो तो किसी भी बिल्डिंग में घुस जाओ, भूत इतना तो प्रयास कर सकता है मेरे ख्याल से अंदर आने का। भूत है वो तो, हवा है। हाँ, उसको थोड़ी ना कोई वो चाहिए, वो तो आर पार आएगा दीवार के। एक उस तरफ भी है, ठीक है। सेम बिल्डिंग से, सेम बिल्डिंग है, सेम स्ट्रक्चर है, सब कुछ सेम है। सेम बिल्डर था और सेम वर्कर भी सेम थे, सब कुछ सेम ही है भाई। देख लो यहाँ से पहले ना, बस यहीं से देख लो फ्लोर्स को, फिर टॉप फ्लोर पे जाके थोड़ी बहुत बात कर लेंगे। अभी तो यहीं से नजारा ले लो थोड़ा थोड़ा, ताकि आपको हिंट मिल जाए कि भाई लोकेशन है कैसी। ये ग्राउंड फ्लोर, बाकी के फ्लोर ऊपर। ओए, इसका काट के हम ओइजा बोर्ड बना सकते हैं भाई। ओइजा बोर्ड को इसके अंदर शिफ्ट कर सकते हैं अपने। प्रॉपर स्ट्रक्चर है पूरा। और ये डालने का भी दिया हुआ वो बॉक्सा, इसके अंदर फिट कर दो। कुछ आए तभी तो बनाए कि बुलाते रहे। क्या पता नए पे आ जाए। वो नया ही है, ये तो फिर भी पुराना है। वो नया है भाई, 8,000 रुपए दिए उसके, ऐसे तो 100 रुपए में बढ़ जाएंगे। दिस इज आवर सेकंड फ्लोर सर। यहाँ से जो बाहर का व्यू है वो थोड़ा अच्छा है ग्राउंड फ्लोर से और फर्स्ट फ्लोर से। तो क्या यार, इसकी रेट थोड़ी सी ज्यादा है, मात्र 100 रुपए पर मंथ देखने के। रहने की रेट है 6,000 रुपए। लेना है तो बताइए, एक 600 वाली चीज भी है हमारे पास।
600 वाले रूम है ना अपने पास? कैसे था कितने का रूम है? 600। 600। चलो ऊपर चलो। जिसको ये 600 वाली बात समझ में ना आई हो, दिल्ली टू आगरा का जो अभी व्लॉग डाला ना वो देख लेना, उसके एंडिंग में है थोड़ा सा। 600। 600। तो भाई ये आ गए 4th फ्लोर पे। इसमें भी सेम है जैसे बाकी के 2 फ्लोर देखे ना आपने, सेम डिट्टो वैसे है, लेकिन मैं आपको ना इसको 600 में दे दूंगा। बाकी के 2 फ्लोर नहीं, बाकी के 3 फ्लोर। ठीक है भाई, बाकी के 3 फ्लोर सेम है। ये 4th फ्लोर है, फिर ऊपर टेरिस। ठीक है, तो चलते हैं टेरिस पे, फिर करते हैं टेरिस पे बातें। चलते हैं उस वाले गेट से। टेरिस पे चलना है? वो वाला कोई गेट। यूनिक गेट है क्या? पहले एक बार इस मंजिल पे भी देख लेते हैं थोड़ा सा रूम में। है राजेश, गेट बहुत यूनिक है। कुछ यूनिक गेट है क्या? इधर है भाई वो यूनिक वाला। नहीं, उधर ही है, इधर तो गेट नहीं है। इधर है, उधर है, हम दिन में उधर इधर से है। गए थे, उधर से गए थे भाई। उधर होगा तो फिर। ओ भाई देख लो, बिल्कुल न्यू ब्रांडेड। देखिए यहाँ पे टाइल्स भी लगाई है। ये मतलब ये दिखा दे एक बार कि ये काम आधे अधूरे के अंदर छोड़ा हुआ काम है। और अगर आप नीचे देखोगे ना तो यहाँ की जो गंदगी है ना, ये देख के आपको ये आइडिया लग जाएगा कि भाई कितने टाइम से ये काम छूट रखा है। मतलब कोई काम ऐसा होता है ना कि हाँ भाई ताजा ताजा बंद हुआ है, तो उसमें इतनी गंदगी नहीं होती, ये सारी चीजें नहीं होती। और बाकी ये तो फिर भी साफ कमरा है। कुछ कमरे इसमें ऐसे जिनमें ढंग से गंदगी है। तो हमारे पास इतना मेहनती बंदा है ना कि इसे 1 घंटे में साफ कर देगा। हाँ, इट बी नोटेड। डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर है आखिरी में, ठीक है, अगर किसी फोन मार लेना किसी को जरूरत हो तो। और भाई सिर्फ काम के लिए फोन करें। सेम रूम है भाई, सेम रूम वूम सब एक जैसे है भाई, इसलिए हमने आपको सारे फ्लोर्स के रूम नहीं दिखाए हैं, क्योंकि हर फ्लोर में जा जाके हर रूम में घुस घुस के आएंगे ना तो 1 घंटे की वीडियो तो खाली यही बन जाएगी और आप बोर होने लग जाओगे सेम चीज देख देख के। बाकी एक बार ऊपर से दिखा दे भाई नीचे का। आजकल हम वीडियो ना ऊंचाइयों की बना रहे है हैं, ना, बहुत क्योंकि हमारा ऊंचाइयों पे। चैनल ना ऊंचाई पे है इसलिए। छत रह गई है, छत पे भी चल लेते हैं एक बार। बाकी यूनिक गेट छत से पे ज्यादा देर नहीं रुकेंगे यार, ठंड हो रही है और वहां चल रही है ठंडी हवा। यार यूनिक गेट से मेरे को तो वैसे ही भूतों के पास रहना है। ऊपर छत पे तो भूत मिलेंगे नहीं भाई, वो तो अंदर ही मिलेंगे। यूनिक पक्का ये वाला था ना? यही। हाँ, यूनिक गेट से चल रहा भाई। मैं भी तो देखूं भाई कैसा यूनिक गेट है। अरे बहुत यूनिक। देख इस गेट पे ना झुक के जाना पड़ेगा तुझे नीचे। मुझे तो नहीं, वो आपने खोला हुआ सर। अरे झुक के जाना पड़ेगा नीचे, ओह, झुक के निकलना पड़ेगा यहाँ से। वाह चल निकल। यार, मुझे ज्यादा रुकना पड़ेगा, खुलता नहीं है। अरे नहीं झुक जाना, क्या हो गया? झुक के जान। अरे तूने बहन तो बीच में बोल दिया, इसे टू कर दियो टू। चल चल भाई ये काट रहे थे मेरा। अभी इसने सच मान लिया था, कह रहा था अरे यार मुझे ज्यादा झुकना पड़ेगा। आ जाओ एक बार इधर की तरफ देख लेते, छत में घूम फिर के क्या सीन है। छत पे आ गया भाई, यहाँ पे भी भाई पहले ध्यान लगा के सुनते हैं वो मिस्त्रियों की छैनी हथौड़े वाली आवाज आ रही है कि नहीं आ रही। कुत्तों की तो आ रही है, कुत्तों की आ रही है। और भूत को देखते ही भौंकते कुत्ते। आ गया भाई इसका मतलब तो। मुझे तो लग रहा है डर। हैं? मैं वैसे भी कैमरे के पीछे हूँ, लाइट के भी मुझे कुछ नहीं दिखेगा। सोचिए गायब कैमरा अपने अरे आप तुझे कुछ नहीं दिखेगा क्या मतलब है? तुझे भूत दिख जाएगा तो नहीं लगेगा डर है? नहीं दिखेगा तो ज्यादा लगेगा। अब ऊपर से दिखा दे भाई एक बार, अब तो बहुत ही ऊपर आ गए हम। अब यहीं कहीं से भाई वो बंदा गिरा होगा नीचे तक। गिरा क्या देख रहे हो? ये बिल्डिंग चूज इसलिए की गई है क्योंकि इसी बिल्डिंग से हुआ था जो हुआ था। ऐसा कंफर्म नहीं है, कंफर्म नहीं। लेकिन चांसेस है हालत देख के और तरुण ने जो भविष्यवाणी करी है वो सोचते हुए। उसकी भविष्यवाणी गलत नहीं होती। अरे भाई ऐसा है देखो, सिस्टम किसी भी बिल्डिंग में हुआ हो, इन 4-5 बिल्डिंग में से किसी में भी हुआ हो,
बाकी बिल्डिंग में अंदर जाने के लिए कोई वो तोड़ी हुई नहीं है खिड़की विड़की, ठीक है, तो अंदर घुस नहीं सकते, बाहर बाहर से दिखाने का कोई फायदा नहीं है। और दूसरी बात, अगर यहाँ आसपास में साढ़ा कोई 50-100 किलोमीटर दूर भी भूत होगा ना, और उसको अगर मन करे आके भाई इनकी तो ऐसी तैसी करनी है तो मेरे को गाली दे रहे हैं, तो वो आ जाएगा। और ऊपर से यार बिल्डिंग्स इतनी सारी है, अगर सबका शूट करने लगे ना 2-3 घंटे की वीडियो बन जाएगी। उनको भाई बाइक गाड़ी कुछ नहीं चाहिए होती, वो यूं चुटकी बजा के आ जाते हैं। कहा जाता है ऐसा। और यहाँ पे है भी बीहड़, कुछ नहीं है दूर दूर तक। इन ऐसी buildings के तैसी अलावा। कर देंगे भूतों की अगर आगे, तो ध्यान रखना, नाम है एक्सप्लोरिंग इंडिया, ठीक है। फेक व्लॉगर्स की वीडियो देख के आए हो ना, तो ये व्लॉग, ये चैनल को ना टिक मार कर लो कि भाई साहब मरते दम तक इस चैनल को देखना है। अब एक काम करते हैं भाई, वो अलग अलग रहने वाला प्रोग्राम बैठाते हैं। अब चलो नीचे चलते हैं, एक एक फ्लोर पे अलग अलग बंदा रहेगा, मजा आएगा फिर। चलो तरुण, तो यूनिक गेट्स आना। ये वो आपके लिए था सर। 600। तो भाई ये तो है अपना 4th फ्लोर, इससे ऊपर है छत। अभी प्रोग्राम ये है कि एक तो अपने पास बड़ी लाइट है, एक है अपने पास DSLR, और बाकी हमारे पास है फोन और इनकी फ्लैश लाइट, ठीक है। तो लाइट वाइट तो ऐसा है नहीं कि बिल्कुल ही हम फुल पैकअप के साथ आए हैं। एक फ्लोर पे तो लाइट जल जाएगी, वो तो सही है, 2 फ्लोर पे आपको देखना पड़ेगा फोन से ही, ठीक है ना। तो एक एक करके नीचे चलते हैं, हम दोनों नीचे चले जाते हैं, तू यहीं पे रह ले, और एक एक करके कमरे दिखा दियो, ठीक है। फिर उसके बाद में कॉरिडोर में आके आपसी में बातें करेंगे, ठीक है। हमें दिखा दे भाई नीचे जाते हुए, कहीं बंदा बोले नीचे नहीं गए तो। तो भाई ये तो गए नीचे, अब मैं जा रहा हूँ अंदर भूतों से मिलने। देखो भाई, एक फ्लोर तो यहाँ, एक फ्लैट इसका, इधर से देख लो, कहीं देखो कुछ दिखता हो तो। ऐसे ही। तो भाई मैं हूं अभी, कौन सा फ्लोर है, 1 2 3, तीसरे फ्लोर पे, और अभी फ्रंट कैमरे से शूट कर रहा हूं, इसकी फ्लैश थोड़ी कम है, बैक कैमरे से करूंगा उसकी थोड़ी सी ज्यादा। तो बैक कैमरे से ना सारा दिखा देता हूं एक बार, चारों तरफ का, हर रूम में क्या क्या प्रोग्राम है। बैक कैमरे से थोड़ी सी क्लैरिटी ज्यादा बढ़िया होगी। खोल लेते भाई, रूम में देख लेते एक बार, अकेले अकेले हो कोई मिलता हो तो। हाँ भाई, ओए ओ लेबर के भूत है क्या कोई? अरे तू मत बोल, नीचे से आशीष आवाज मार रहा है। हाँ ये देख लो भाई, ये है वॉशरूम, और ये भरा हुआ ऊपर तक ढंग से, यूज कर रखा है ढंग से भाई, इसका मतलब तो। और ये है बाथरूम, ये देख लो इसके यार, ये होल्डर वगैरह तो सारे लगा दिए थे, लेकिन बल्ब नहीं है इनके अंदर। तो भाई मैं तो आ गया हूँ 1st फ्लोर पे, राजेश है 2nd पे, और तरुण है 3rd फ्लोर पे। तो भाई देख लो, ये है रूम। ओ भाई सब क्या टूट गए, टाइल टूट गई भाई। ये वॉशरूम भाई, ये गेट बंद है, खोल के देखते हैं भाई। ओ भाई जाम हो रखा है, लगता है मिस्त्री ने छेनी हथौड़ी से ठोक दिया, बढ़िया। इधर देख लेता भाई, इस रूम में कुछ है क्या? खाली पड़ा भाई, सेम से रूम है सारे। एक रूम ये है भाई, देख लो इसे भी ध्यान से भाई। सारे रूम जैसे बताया था स्टार्टिंग में राजेश ने यार, सारे रूम ना सेम है, बिल्कुल डिट्टो। इसे भी देख लो भाई, ये बैठा हो छुप के कोई अंदर है। तेरा रूम तो क्या दिखाऊं, कॉरिडोर में राउंड मार लेते एक बार चुपचाप, ठीक है। बाकी देखते हैं भाई एक बार कॉरिडोर में जाके, और कौन कौन क्या क्या कर रहा है। आशीष तो नीचे ही है, तरुण की आवाज आ रही है ऊपर कमरे में से, वो कमरे में घुसा हुआ है। आशीष यही है ना तू? देख रहा कॉरिडोर में, मैं कह रहा था ना इसके आवाज कॉरिडोर में से आ रही है। तरुण तो ऊपर, इधर इधर ऊपर ना अंदर की तरफ कमरे वाले में से आवाज आ रही थी उसकी, तो मिल गया लेकिन बताऊंगा नहीं।
क्यों बताऊं भाई, मैंने ढूंढा है तो ढूंढा तो मैंने है ना भाई, मैं नहीं बताऊंगा। ऊपर से आवाजें आ रही है तरुण की, रूम में से भाई बहुत देर होगी, हम तो कॉरिडोर में आ रहे हैं, वो आ नहीं रहा। एक बार आगे चला गया बस, उसके बाद नहीं आया। और आवाजें पता कैसी आ रही है, मेरे को लग रहा है उसको पकड़ लिया मिस्त्री ने, और आवाजें आ रही है अब छैनी हथौड़ा कहीं उसी के लग गयो। हाँ देख के आते एक बार। तो भाई चल रहे ऊपर, तरुण को देख के आते हैं एक बार। तू भी यही है क्या? नहीं नहीं भाई, मैं यहाँ थोड़ी हूँ, फोन से फोन फ्लैश बिठ रही है एक दूसरे की है। आजा, वो अलग ही लगा पड़ा कैमरा कुमरा लेके। चल तो अपने फोन में कर ले क्लिप तो फिर। हाँ कर ले, बंद कर ले। एक तो तू फ्लैश जला लेना, फ्लैश तो हो जाएगा काम में। है कहाँ पे यार वो, इस वाले रूम में मेरे ख्याल से तो, यहाँ तो नहीं है। वो रहा देखो, वो जल रही लाइट। अरे अब तो भाई तूने आवाज मार दी ना, अब तो भाई साहब प्रोग्राम सेट हो गया इनका। हाँ भाई, कैसे आवाजें निकाल रहा था हैं? आवाजें कैसे निकाल रहा था? ये कैमरा लगा के वो, अच्छा ये तो टाइम पास वाली क्लिप शूट करने लग गया था भाई। और लेकिन फिर आवाजें कौन सी थी ये तो बता दे। तुम्हारे कान बज रहे हैं। हमारे कान बज रहे थे भाई, झूठ बोल रहा है ना। आवाजें तो आ रही थी। आवाजें आई है तरुण, ऐसे मत कर। तेरी आ रही थी हमें तो। यार छलावा तो नहीं है। हाँ, छलावा ऐसे करता है। अरे रुक जा, रुक जा, अब तो कैमरा है ना अपने पास, कैमरे से बना लेते हैं अब। ये देख लो भाई, लोंडा वीडियो बना रहा है। अरे वो हटाना फ्लैश, ये देखो। ओए होए होए, क्या बात है। लौंडा ना कुछ करते हुए पकड़ा गया है, बता नहीं रहा क्या कर रहा था और किसके साथ कर रहा था। भाइयों कबूल नहीं कर रहा है इस बात को कि आवाजें निकाली है। भाई मैंने कोई आवाज नहीं निकाली। देख कितना भोला बन के दिखा रहा है, हमें आवाजें आई है भाई पूरी प्रॉपर। ऐसे ना मतलब बिल्कुल, मुझे तो जो मतलब समझ जाओ, जो एंड स्टेज होता है ना उस काम करते हुए, और जो लास्ट में आवाजें आती है। तुझे बड़ी पता है। पता है। अरे भाई हमने नहीं करेगा। गलत मत सोचना। अरे अच्छी बातें कर रहे हैं हम, कि कहीं गलत सोच रहे हो तो। और देख लेते हैं भाई, अकेले रह के तो भाई कोई भूत बात तो मिला नहीं, ठीक है। आवाजें सुनी है, वो बात फिर भी सच है, लेकिन कोई बात नहीं, और घूम लेते हैं, कुछ और मिल जाए तो देख लेते हैं भाई थोड़ा सा और घूम के। और एक काम करते हैं ना, इस फ्लोर पे ना थोड़ा सा शांति से राउंड मारते हैं, ज्यादा कुछ बोलेंगे नहीं, चुपचाप राउंड मारते हैं। किसी को कोई आवाज सुनाई दे रही हो तो बता देना भाई, अब हम नीचे जा रहे हैं एकदम। हमारे पैरों के अलावा हाँ पैरों की तो आएगी भाई, जूते पहने नए। कौन से ब्रांड भी बता दे। ब्रांड नहीं बताऊंगा बाबू, ब्रांड बताने के तो पैसे लगते हैं, ब्रांड नहीं बताऊंगा इतनी आसानी से। पैसा खर्च करा इन जूतों पे बहुत, ब्रांड नहीं बताऊंगा, वापस ले उससे पैसे जिसके खरीदे हैं ये वाले। आ गए हैं भैया ग्राउंड फ्लोर पे, आ गए ना। हाँ तो गए भाई, इधर तो ये वो मोटर वोटर लगाने के लिए स्पेस दे रखा है ये वाला तो। और गंदा देखो कितना कर रखा है। वो मिस्त्री वो पीते होंगे ना थकने के बाद। वो लेबर रात रात को काम करते हैं ना, ये 20% कंप्लीट करने के लिए। ये देखो भैया, इतने सालों से 20% कंप्लीट नहीं हुआ होगा। अरे भाई यही तो टैलेंट है भाई। तो भाई अभी ना हमारी लाइट हो गई है फिर से खराब, और देखो कैसे हाथ में पकड़ लिया फोन की फ्लैश।
पर ये अच्छी बात है कि पूरी वीडियो खत्म होने के बाद खराब हुई है। हाँ भाई ये तो है। अब भाई पर्सनल फीलिंग बता दो, कैसा कैसा लगा तुम्हें अकेले अकेले में? भाई पर्सनल फीलिंग बताऊं, बस एक ना आवाज आ रही थी थर्ड फ्लोर से, बड़ी तेज तेज, और वो पता नहीं क्या थी, पता नहीं, लेकिन बड़ी क्या कहते हैं खौफनाक। तुझे कौन से फ्लोर से आ रही थी? मुझे फर्स्ट वाले फ्लोर से आ रही थी। अब तो बोलेगा ये। कैसी आवाजें थी? वो ऐसे सेड्यूसिंग सी आवाज आती है। कैसी अलग कैसी? सी तरह की। निकाल के दिखा। आ वाली। चलो भाई कोई नहीं भाई, वीडियो कैसी लगी ये बताओ फटाफट कमेंट करके, और बढ़िया लगी हो तो लाइक करोगे ही, सिंपल सी बात है। लाइक करना और शेयर भी कर देना भाई, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और ये क्या आ रहा है नीचे, पता है ना क्या है ये? इंस्टाग्राम, तो फटाफट जाओ। और ये इंस्टाग्राम नहीं है बाबू, आईडी है, यूजर नेम है ये इंस्टाग्राम का। इंस्टाग्राम पे जाके एक्सप्लोरिंग इंडिया 1 लिखोगे ना तो एक पेज खुलेगा, वो हमारा अपना ऑफिशियल पेज है। वहां तुम्हारे सारे मैसेजेस के रिप्लाई मिलते हैं, प्लस लेटेस्ट न्यूज मिलती है कि भाई जैसे अब ये वीडियो का ही एग्जांपल ले लो, ये वीडियो मिलने वाली है 20 दिन बाद, वहां पे आज ही पता चल चुका है कि बाबू इन्होंने शूट कर दिया यहाँ की, ठीक है ना? तो अब समझ रहे हो कितना जरूरी है इंस्टाग्राम पे फॉलो करना। फटाफट चले जाओ भक्के, ठीक है? जरूरी काम जल्दी। चलो भाई फिर अगले व्लॉग में मिलते हैं खतरनाक से में। बाय। बाय।